आजान के मुताल्लिक खूबसूरत वीडियो जरूर देखें। दुनिया में सबसे ज्यादा गूंजने वाली आवाज आजान की है। फजर की आजान दुनिया में सबसे पहली इंडोनेशिया से शुरू होती है, फिर मलेशिया, श्रीलंका, भारत, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, सऊदी अरब, मस्कत, कुवैत, दुबई, यमन, ईरान, इराक, इस्तांबुल, लिबिया और अमेरिका तक लगातार 9 घंटे फजर की आजान होते हुए वापस इंडोनेशिया में पहुंच जाती है, जहां जोहर की आजान का वक्त हो जाता है। इसी तरह 5 वक्त की आवाज से पूरी दुनिया में एक भी सेकंड ऐसा नहीं गुजरता जब आजान की आवाज न आती हो। आप भाइयों को गुजारिश है, अपने सब दोस्तों तक ये पैगाम पहुंचाएं और कमेंट में सुभान अल्लाह लिखें।